लोग आए, हम बात करने वाले यूट्यूबर UK07 रेड के बारे में। फाइनली उनकी न्यू कार सुपरा MK5 गुजरात पहुंच चुकी है। टेल यू, उसने ना एक्चुअली 2 पोर्ट जंप करने, एक गुजरात और एक मुंबई। सो गुजरात हमारी सुपरा पहुंच गई है। मुझे पता है लोग बहुत खुश होंगे कि हाँ हमारी सुपरा इंडिया तो एटलीस्ट पहुंच ही गई। हमारा जो कंटेनर है वो आज सुबह ही गुजरात पहुंचा है। मैं ना बहुत एक्साइटेड था ये चीज बताने के लिए। ब्रो से ना बस दिल संभाल के बैठना, हमारी सुपरा पहुंच चुकी है इंडिया। आई गेस अभी 2 दिन और लगेंगे गाइस सुपरा को बॉम्बे पहुंचने के लिए। तो पहले 1 तारीख को आ रही थी, अब वो गाड़ी 4 तारीख को आई जाएगी। एंड हम लोग अभी कोटा में, हम लोग ना कल बॉम्बे पहुंच जाएंगे।